अस्सलाम वालेकुम गुरबाज भाई, कैसे हो आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। गुरबाज भाई बहुत अच्छा लॉट है गुजरी बकरों का जी। बताएं क्या डिटेल्स पे है ये? फात भाई ये 50 से लेकर 90 केजी तक बकरे हैं ये गाले में। 50 से 90 केजी तक के। जी। और दांतों सारे में कितने हैं? हाइट सारे में, वजन दांत में वजन 4 से 50, लेके 90। जी और दांतों 50 to में 90 दांतों में 4 से लेके 8 दांत तक में है इसमें। एंड ऑल आर वेरी हाइट में कितने हैं इसमें? हाइट में फात भाई 36 से लेके 39 तक हाइट। और क्या रेट रहेगी इनकी? इन लोगों की रेट फात भाई 50 से लेके 80,000 तक होंगी। ठीक है, चलिए ये फतेह गोट फार्म पुणे में है। जिस किसी को भी खरीदना है कॉल करे। अगर अच्छे खासे बकरे मुंबई के लिए रवाना होने वाले हो तो डिलीवरी फ्री रहेगी। ये काला वाला कौन सी नस्ल का है ऊंचा? फात भाई ये ब्लैक एंड वाइट। ये वाला? हाँ ये ब्लैक एंड वाइट। दिस वन? हाँ ये वाला फात भाई पंजाबी के साथ क्रॉस है। ओके, क्या हाइट है इसका? हाइट होगा 38-39। चलिए, एनीबडी इंटरेस्टेड कॉल हिम अप। थैंक यू सो मच। थैंक यू।